एक जंगल में दो बंदर रहते थे, मोंटी और सोनू। दोनों गहरे दोस्त थे, लेकिन स्वभाव में बिल्कुल अलग। मोंटी समझदार था और सोच समझकर काम करता था, जबकि सोनू थोड़ा लापरवाह और शरारती था। एक दिन उन्हें जंगल में एक टोकरी में ढेर सारे केले मिले। मोंटी बोला, चलो इसे बराबर बांट लेते हैं। लेकिन सोनू लालच में आ गया और सारे केले खुद खा गया। कुछ देर बाद उसका पेट दर्द से तड़पने लगा। मोंटी ने उसकी मदद की और उसे पेड़ की छाया में आराम कराया। तब सोनू को अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने माफी मांगी और वादा किया कि अब से हमेशा ईमानदारी और दोस्ती को सबसे ऊपर रखेगा।